दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको पुरानी खांसी और सूखी खांसी का रामबाण इलाज बता रही हूँ। खांस कर लोगों का गला छिल जाता है, खून तक आ जाता है। इसका रामबाण इलाज है। इसके लिए आप 1 गिलास दूध लेंगे, इसको अच्छे से उबाल लेंगे। इसमें आधा चम्मच सौंठ और 5 खजूर बिना गुठली वाले, 5 काली मिर्च, 5 बादाम, 5 मुनक्का डालकर अच्छे से उबाल लीजिए। इसको 4 से 5 घंटे तक रख दीजिए। इसके बाद इसका सेवन करना है। ऐसा आप 10 से 15 दिन तक करिए।